हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मोटर लैब ईवीज के एक और वीडियो में। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि आज हमारे पास में है यो एक्सल। और आज की इस वीडियो में मैं आपको एक छोटी सी प्रॉब्लम को सॉल्व करना बताऊंगा। और वो प्रॉब्लम है गाड़ी में ऑटोमेटिक ब्रेक लगना है। देखिए कितना टाइट चल रहा है, यहाँ पर ही घूम रहा है लेकिन ये यहाँ आके रुक जाता है। ये देखिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टाइट है। तो ये समस्या केवल इलेक्ट्रिक गाड़ियों में ना होके ये जनरल गाड़ियों में भी आ सकती है। अब चूंकि लेकिन हमारा जो चैनल है वो स्पेसिफिकली इलेक्ट्रिक गाड़ियों की प्रॉब्लम्स के ऊपर है, तो फिलहाल इस वीडियो में हम ये प्रॉब्लम देखने वाले हैं। ये देखिए यहाँ पर अब आप सोचेंगे कि ये इसमें कौन सा बड़ा रॉकेट साइंस है, हम इस ब्रेक स्क्रू को थोड़ा सा ढीला करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली ढीला चलने लगेगा। और गाइस यहाँ पर प्रॉब्लम ये नहीं है कि इसको ढीला करने से ये चलने लगेगा। प्रॉब्लम ये है कि जो ब्रेक शू का अलाइनमेंट है वो प्रॉपर नहीं है। जब ब्रेक शू का अलाइनमेंट प्रॉपर होता है तो किसी भी एक कोने पे आके वो टाइट नहीं होता है। ये इस कोने पे आके टाइट हो रहा है और बाकी जगह पर ये बिल्कुल फ्री घूम रहा है। जब यहाँ वापस आने लगता है तो ये फिर से टाइट हो जाता है। तो ये समस्या है। तो इस समस्या को सॉल्व करना बहुत आसान है, मैं बताऊंगा कैसे बने रही है हमारे साथ में। सबसे पहले हमें ये दोनों पैनल खोलने होंगे, ये वाला और ये वाला। इन दोनों पैनल को खोलते हैं सबसे पहले। तो उसके लिए बस हमें स्टार स्क्रू ड्राइवर की जरूरत पड़ेगी। इलेक्ट्रॉनिक वाले में आपको काम कर दिया जाता है, तो इससे बस थोड़ी सी आसानी होती है। तो फिर टाइट है तो हम इसके लिए स्क्रू ड्राइवर का यूज कर लेंगे। ये वाला पैनल अलग हो गया है। अब उस तरफ से हमें वाला पैनल भी अलग करना है। ये दोनों पैनल भी अलग हुए हैं। अब गाइस पैनल के बाद में अब हमें थोड़ा सा लूज करना है। ये वाले दोनों जो मेन बोल्ट हैं, नट जो है, इनको लूज करना है थोड़ा सा। इतने बड़े बोल्ट को लूज करने के लिए हमें 24 नंबर के रिंग पाने की जरूरत पड़ेगी। रिंग इसलिए ताकि स्लिप होने के चांसेस ना रहे। तो थोड़ी सावधानी से इसको बस हमें लूज कर लेना है। बहुत आसानी से हो गया ये लूज। तो ये लूज हो गया है। ब्रेक प्लेट अभी भी थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रही है और इसी तरीके से हमें इस साइड का भी लूज करना है। तो मुझे दोनों हाथों से जरूरत पड़ेगी, तो मैं ब्रेक ले लेता हूँ। अभी तक जो हमने काम किया है वो मैं आपको बताता हूँ कि इस तरीके की जो आवाज़ है उसमें फिलहाल अभी हमने सिर्फ इसके पैनल खोले हैं, नट को टाइट किया है और थोड़ी सी सफाई थी वो यहाँ जो स्प्रिंग लगा हुआ है इसमें, ये स्प्रिंग पहले टेढ़ा हो गया था तो जिसके कारण से इसमें भी एक तरीके की आवाज़ आती थी। फिलहाल हमने उस आवाज़ को बंद कर दिया है। और ये जो ब्रेक प्लेट लगी हुई है यहाँ पे, उस प्लेट में एक सपोर्ट दी होती है ताकि ब्रेक लगने पर ये जो प्लेट है घूमे ना। तो प्रॉब्लम इसमें भी थी कि ये थोड़ा सा बैंड था, तो फिलहाल अभी हमने इसको सीधा किया है। और ये सब चीज़ें आपको क्रॉस चेक करनी होगी जब भी आप अपनी गाड़ी में ये सारी चीज़ें चेक करते हैं। फिलहाल अभी जो हमारा सिस्टम है वो घूम तो ठीक रहा है। अभी जो मैं आपको काम बताने वाला था वो ये था कि जब भी ब्रेक में से आवाज़ आए तो आपको करना क्या होगा, हल्का सा ब्रेक टाइट ढीला करना है और ये जो नट है इसको भी ढीला करना है ताकि ब्रेक प्लेट थोड़ी सी फ्री हो जाए। और फिर उसके बाद में पहिए को हल्का सा घुमाना है और चाहे तो आप भी लगा सकते हैं कुछ इस तरीके से। मैं यहाँ पे एक्सीलेटर दे के इसको चला देता हूँ। इस तरीके से आपको थोड़ा सा तेज चला देना है और फिर एकदम से इसको दबा देना है और इसको दबा के ही रखना है।
और इस दबे हुए में ही आपको ये जो मेन बोल्ट है शाफ्ट का, इसको कस देना है। तो अब मुझे दोनों हाथों की जरूरत पड़ेगी, तो मैं इसको कस देता हूँ। ये नट को कस दिया है पूरा, और हम बहुत धीमे से भी इसको घुमा के देखते हैं, तो कहीं पर किसी तरीके का कोई ऑब्स्ट्रक्शन या ऑब्स्टिकल या कहीं के पहिया फंस नहीं रहा है कुल मिला के। और इसका जो टेस्ट है वो कुछ इस तरीके से भी किया जा सकता है कि आप हल्का सा ब्रेक लगा के रखें, और बीच में अगर आपको कुछ फंसने की आवाज़ आती है तो भी आप इसको चेक कर सकते हैं। वैसे ऐसा सब कुछ नहीं आता जब आप इसको इस तरीके से टाइट करते हैं, क्योंकि जो ब्रेक शू है वो अपनी पोजीशन में फुल दोनों तरफ एडजस्ट हो जाते हैं। उसके बाद हम जब इसको कस देते हैं तो वही पोजीशन उसमें हमेशा बनी रहती है। तो इस कारण से ये प्रोसीजर ब्रेक शू टाइट करते समय या शाफ्ट को टाइट करते समय आगे और पीछे दोनों व्हील्स में हमें करना चाहिए। ये रिकमेंडेड प्रोसीजर होता है। ये एक बार और मैं इसको चला के दिखा देता हूँ आपको, और इसको बंद कर देता हूँ। देखिए किसी तरीके से कोई ब्रेक शू की आवाज इसमें अब नहीं आ रही है। अब लास्ट में हमें इसको जो पैनल है इसको वापस से कस देना है। तो ये भी कस देते हैं और इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। ये तो था एक छोटा सा वीडियो जिसमें आज हमने आपको यू एक्सेल के ब्रेक शू में जो प्रॉब्लम आ रही थी, जिसमें कि इसमें से एक अजीब सी आवाज़ आती थी और ब्रेक भी प्रॉपर काम नहीं कर रहे थे, इसको ठीक किया। मैं उम्मीद करता हूँ छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर आपको कोई डाउट या क्वेरी होती है तो आप बेशक कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे जल्दी जवाब देने का। तो बने रहिए हमारे साथ में और देखते रहिए। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग अस। जय हिंद, जय भारत। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the video.